अगर आप भी चाहते हो न्यू अपडेट पे शॉटगन चलाना, वो भी क्लोज रेंज पे, अगर मेरी तरह प्लेयर हो तो गलती से भी चलाने की कोशिश भी मत करना। बताती हूँ, इन बोट को पहले लॉबी भेज देती हूँ। यहाँ पे मैं शॉटगन लेके जैसे ही ऊपर जाती हूँ, पहले शॉटगन की 2 गोली काफी था, लेकिन अब नहीं। गुब्बारे जैसा माथे पे कुछ हो जाता है इनका। सोचो यहाँ पे मैं अगर अकेले फाइट लेती तो अभी तक लॉबी जा चुकी होती। लो भाई, चली ही गई।